इतने सालों बाद, इतनी तपस्या करने के बाद आज मैंने उसको ढूंढ लिया क्या साहब। किसको? अरे वो भोपाली का न्यूटन जिसने आज तक बहुत सारे नल्ले नाकारा बेरोजगार इंजीनियर की जान ली है। तुझे किधर मिला वो न्यूटन? वो तो मर चुका है भोपाली फिर का। मैंने उसका फॉर्मूला लगा के उसको जिंदा कर दिया। कौन सा तो फार्मूला? वही आत्मा प्लस परमात्मा का स्क्वायर इज इक्वल टू न्यूटन दबा का स्क्वायर। हाँ तो भाई न्यूटन को हाजिर किया जाए। यही है वो लंबे बालों वाला भोले चेहरों वाला, मगर इसके भोले चेहरे पे मत जाना चाहिए साहिब। सलाह के एप्पल इसके सर पे गिर रही, इसने पूरी की पूरी ग्रेविटी का कांड कर डाला। अभी चुपचाप उसको खा लेने का था, नहीं तो पिछोड़ में दबा लेने का था। उसको काय को तकलीफ दिया है रे तू। अबे उसकी जगह पे तेरे सर पे नारियल नहीं तो उसका पेड़ ही गिर जाना चाहिए था। खत्म तेरा किस्सा उधर। ना रहता न्यूटन, ना रही थी थ्योरी, ना रहते फॉर्मूले, ना रहती इंजीनियरिंग, ना मरते इतने लोग। तेरी वजह से हुआ ही इतना सारा। एक तरफ लड़के जहाँ पर एबीसीडी पढ़ रहे थे, ये भोपाली का इधर फॉर्मूला बना रहा था। अगर इंजीनियरिंग दूसरी तो सिर्फ इसका नाम सुनने को मिलता है, बाकी के साइंटिस्ट का कंचे खेलने गए थे क्या? साला वो भेद भी सोचती है, भागने के बाद कितनी वेलोसिटी के साथ मेरा ऊपर नीचे गिरेगा और कितने वक्त बाद थर्मल इक्विलिब्रियम होगा। हर जगह पे देखो साला न्यूटन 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 न्यूटन। अगर बाकी के लोग क्या कंचे खेलने कहते हैं कि फिर जितने इसके फॉर्मूले बनाए ना, उसको अगर एक साथ जोड़ दिए तो पृथ्वी के 4-5 चक्कर लगा सकते हैं अपन। और जितने इसके बाल है उससे ज्यादा इसने फॉर्मूले बना दिए हैं अपनी जिंदगी में।